आपका जो कंसाइनमेंट है ये चंद्रपुर एरिया से पकड़ा गया है। ये एस्कफ बॉटल्स हैं, ये कॉन्ट्राबैंड में गिने जाते हैं, एनडीपीएस के अंदर आते हैं। 1000 बोतल से ज़्यादा होगा और इसको हमें सीक्रेट सोर्स से टिप भी मिला था। और यहाँ पे नाका है, तुम्हारा रेगुलर चेकिंग होती है, तो उस पर भी हमें इंफॉर्मेशन होते रहता है कि इस टाइप का मूवमेंट हो रहा है। तो उसी से इंफॉर्मेशन मिला था और उसके हिसाब से हमने पकड़ा, डिटेन किया और ये देखा तो मिल रहा है। 3 लोग अरेस्ट हुए। कितने लाख का सामान होगा ये तो अभी डिटेल पूरा काउंट होगा तो पता चलेगा। 1000 बोतल के ऊपर पकड़े गए। और इस तरह का मुहिम और भी चलाया जाएगा। कोशिश तो ही रहेगी।